द लेंस की खबर का असर हुआ है। छत्तीसगढ़ के बालोद जिले के डोंडीलोहारा क्षेत्र से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां रिजर्व फॉरेस्ट में अतिक्रमण के आरोपों से घिरे बाबा बालक दास के आश्रम जामड़ी पाट में बुलडोजर कार्रवाई की गई है। पूरा आश्रम छावनी में तब्दील हो गया था, जहां भारी पुलिस बल तैनात थी। 17 जून की सुबह कलेक्टर, पुलिस अधीक्षक समेत वन मंडल अधिकारी आश्रम के अंदर थे। वहीं आदिवासी समाज द्वारा अपने देव स्थल में पूजा पाठ भी किया गया है। 17 जून की सुबह से ही कलेक्टर दिव्या मिश्रा, पुलिस अधीक्षक योगेश पटेल, वन मंडल अधिकारी अभिषेक अग्रवाल समेत जिले के आला अधिकारी आश्रम परिसर में मौजूद रहे। द लेंस इस मुद्दे को लगातार उठाता रहा है और कई रिपोर्ट्स के जरिए इस मुद्दे को आप तक पहुंचाया भी है। दरअसल पाटेश्वर धाम में जलकैना के पास बने बाउंड्री वॉल पर प्रशासन का बुलडोजर चला है। वहां पुलिस के साए में आदिवासी समाज के लोग पूजा पाठ करने पहुंचे थे और समाज ने आगामी 20 जून को इस पूरे मामले को लेकर संरक्षण यात्रा के आयोजन करने का आह्वान किया है। इस पूरी कार्रवाई को 20 जून के इस आह्वान से जोड़कर देखा जा रहा है, लेकिन यहां पर आश्रम से 5 किलोमीटर पहले से ही सुरक्षा व्यवस्था तैनात कर दी गई है। इस पूरे मामले को लेकर विधायक अनिला भेड़िया ने कहा कि वो समाज के साथ है। यदि कोई आदिवासी पट्टा मांगे, कोई किसान 1 डिसिबल जमीन मांगता है तो नहीं दिया जाता, लेकिन इतने बड़े क्षेत्रफल में धाम बनाया जा रहा है। बिना विभाग के अनापत्ति प्रमाण पत्र लिए कई हेक्टेयर जमीन यहां अलॉट कर दिया गया है। शासन की योजना उन्हीं की जगह पर कराया जा रहा है। पंचायतों को दबाव बनाकर पूरा काम वहां कर लिया गया है। हमारे आदिवासियों की परंपरा है, संस्कार है, उसे छोड़ नहीं सकते। वहां जो आदिवासियों का पाठ है, आदिवासियों का हक है। मैं आदिवासियों के साथ हूँ। क्या कहा विधायक अनिला भेड़िया ने, सुनिए। बिल्कुल पाटेश्वर धाम का आप लोग देखिए, अगर किसान 1 डिसमिल जमीन मांगेगा, वहाँ के आदिवासी अपने पट्टा मांग रही है, उनको नहीं दे रहे हैं। और इतने बड़े एरिया में पाटेश्वर धाम करके बनाया जा रहा है, बिना विभाग के एनओसी से उनको कई हेक्टेयर जमीन वहाँ पे अलॉट कर दिया गया। और शासन की जो योजना है उन्हीं के जगह में बना रहे हैं, ना कि पंचायतों को दबाव बनाकर पूरा काम वहाँ कराते हैं। और हमारे आदिवासियों की परंपरा है, संस्कार है, वो तो छोड़ नहीं सकते। हम लोग वहाँ जो आदिवासियों का पाठ है और आदिवासियों का हक है, मैं आदिवासियों के साथ हूँ। दरअसल प्रशासन ने पूरे मसले को लेकर आदिवासी समाज और बाबा बालक दास के बीच सामंजस्य बनाने की कोशिश की, लेकिन यह कोशिश नाकाम रही। बाबा बालक दास ने अब तक इस मामले को लेकर केवल ऑफ रिकॉर्ड इतना ही कहा है कि बातचीत के लिए द्वार हमेशा खुले हैं। संत का पक्ष हमेशा निष्पक्ष होता है। तो दूसरी तरफ आदिवासी समाज इस पूरे मामले को लेकर शांत होता नजर नहीं आ रहा है। उनके द्वारा 20 जून को देवस्थल पर आयोजन का जो आह्वान किया गया है, उसे लेकर वे मुखर हैं। हालांकि प्रशासन की कार्रवाई को लेकर यह माना जा रहा है कि इसे आदिवासियों को शांत करने की कोशिश है। कार्रवाई पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट के जरिए बताएं। ऐसे ही रिपोर्ट्स के लिए द लेंस के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर हमारी पत्रकारिता की ताकत बनिए, ताकि हम सच साफ साफ कहते रहें। द लेंस के लिए पूनम ऋतु सेन की रिपोर्ट।